वैसे तो खर्राटे लेना एक आम बात है और आपने यह भी सुना होगा कि ज्यादा थकान होने के कारण खर्राटे आते हैं, परंतु ऐसा कुछ नहीं है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, सोते समय जब सांस लेने में किसी भी प्रकार की रुकावट होती है, यानी हमारे मुंह और नाक के अंदर से हवा निकलने में रुकावट होने के कारण ही खर्राटे आते हैं। और यही कारण है कि आपने देखा होगा कि हमेशा सांस अंदर लेते समय खर्राटे की आवाज आती है। और आपको बता दें, अगर खर्राटे का सही समय पर इलाज नहीं किया जाए तो इससे स्लीप एपनिया नाम की बीमारी भी हो सकती है, जिससे बीपी और शुगर का बढ़ना, ब्रेन स्ट्रोक और हार्ट अटैक जैसी बीमारियों के होने की संभावना बढ़ जाती है। उम्मीद है यह जानकारी आपके काम आएगी, और अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसे और भी नॉलेज हम आप लोग से शेयर कर सकें।